Zerra Inc. sold shares of Indian company to Zerra Inc. So this is a company which owns certain shares in an Indian company. It sold them to Zerra Inc., which means Zerra Inc. has to pay Zerra. Right? Such Zerra Inc., which is the buyer, does not have a business connection or a place of business in India. Whether Zerra Inc., the buyer, is liable to withhold tax while making payment to Zerra Inc., the seller, on purchase of shares of ICO. Now, if you recall, I just discussed that the liability to withhold taxes is not dependent on whether the buyer has a business connection or a place of business in India. Means, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि Zerra Inc. जो buyer है, उसका कोई place of business है या नहीं India में, उसका कोई business connection है या नहीं India में. Matter ये करता है, क्या ये जो payment है, what they are paying to this company, is taxable in India. हमें treaty के बारे में कुछ नहीं पता, लेकिन हाँ, अगर shares एक Indian company के हैं, then it is treated as a capital asset situated in India. And if it is a capital asset situated in India, then under section 911, profits arising from transfer of a capital asset situated in India is deemed to accrue or arise in India and is taxable in India. Matlab, ye jo sale hai shares ki, ye India mein taxable hai. Agar taxable hai, to ispe withholding ki tax ki implication apply hongi, chahe buyer ka बिजनेस का कोई प्लेस है या नहीं इंडिया में, चाहे उसका बिजनेस कनेक्शन है या नहीं इंडिया में, दोनों से कोई फर्क नहीं पड़ता. नाउ लेट अस लुक एट व्हाट आर द विथहोल्डिंग टैक्स इंप्लिकेशंस व्हेन इंटरेस्ट इज पेएबल बाय द गवर्नमेंट और अ पब्लिक सेक्टर बैंक वेयर द इंटरेस्ट. नाउ प्लीज नोट, इट इज ओनली एप्लीकेबल इन केस ऑफ इंटरेस्ट पेमेंट. Where interest is payable by the government, अगर government interest pay कर रही है किसको, किसी non-resident को, or a public sector bank or a public financial institution, deduction of tax shall be made only at the time of payment. अब generally अगर आप देखो तो tax deduction कब होता है, at the time of credit or payment, whichever is earlier. लेकिन एक स्पेसिफिक एग्जेम्पशन एक तरह से आप कह सकते हैं जो दी हुई है कि अगर पेमेंट गवर्नमेंट कर रही है या एक पब्लिक सेक्टर बैंक कर रहा है या एक पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कर रहा है, देन द टीडीएस हैज टू बी डिडक्टेड ओनली एट द टाइम ऑफ पेमेंट एंड नॉट ऑन अक्रूअल. नाउ व्हाट इज अ पब्लिक सेक्टर बैंक? पब्लिक सेक्टर बैंक मीन्स SBI constituted under the SBI Act of 1955, a subsidiary bank as defined in SBI Subsidiary Banks Act 1959, a corresponding new bank constituted under Section 3 of the Banking Companies Acquisition and Transfer of Undertakings Act 1970 or under Section 3 of the Banking Companies Acquisition and Transfer of Undertakings Act 1980, and a bank included in the category of other public sector bank by RBI. So if any of these four are making a payment, then the tax has to be deducted at the time of payment. Public financial institutions, that is defined in Section 4A of the Companies Act 1956, and it includes the following institution: ICICI, IFCI, IDBI, LIC, Unit Trust of India, and Infrastructure Development Finance Company Limited. Now, they are all formed under their respective acts, so I'm not getting into the details, but I'm sure you must have heard about these abbreviations. Now, when a resident pays certain dividend to a non-resident, the question is whether any withholding tax is required. In Section 195, subsection 1, it is provided
that no tax deduction shall be made in respect of any dividends declared, distributed, paid. खाली declare किया है, pay नहीं किया है, distribute कर दिया है या pay कर दिया है, किसने? By a domestic company. किसको? To a non-resident, which is exempt in the hands of the shareholders under section 10, subsection 34. अगर कोई भी ऐसा dividend pay करते हैं जो section 1034 में exempt है non-resident के हाथ में from taxation, उसके ऊपर कोई भी withholding tax नहीं होगा. Now, ये point हमने पहले भी discuss किया था कि अगर income exempt है non-resident के हाथ में या recipient के हाथ में, तब TDS deduction की requirement नहीं होती. ये एक specific provision है dividend के केस में, क्योंकि dividend का taxation कैसे होता है? मान लीजिए अगर कोई domestic company है, ये dividend declare, distribute या pay करती है, ये company को dividend distribution tax DDT pay करना पड़ता है. Once they do that, then the income is exempt in the hands of the shareholder under section 10, subsection 34. And if that be the case, then there is no withholding tax requirement on such dividend. Let's look at an example for this. Yoho India Private Limited declares dividend of rupees 1 lakh to non-resident shareholders on which it paid dividend distribution tax. Ye ek Indian company hai. इसने जो इसके शेयर होल्डर्स हैं यूएस में उनको डिविडेंड पे किया. इस डिविडेंड पे डीडीटी जो था डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स वो इंडियन कंपनी ने पे कर दिया. वेदर योहो इंडिया इज लायबल टू विदहोल्ड टैक्स ऑन सच पेमेंट्स. नाउ लाइक आई डिस्कस्ड अर्लियर, इफ अ पेमेंट ऑफ डिविडेंड इज लायबल टू डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स देन इट इज एग्जेम्प्ट इन द हैंड्स ऑफ द शेयर होल्डर. इस पर्टिकुलर केस में इस डिविडेंड के ऊपर डीडीटी लग गया, इसका मतलब ये शेयर होल्डर के हाथ में एग्जेम्प्ट है. अगर एग्जेम्प्ट है तो टैक्स विदहोल्डिंग की कोई भी रिक्वायरमेंट इसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगी. सिंस योहो इंडिया हैज पेड डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स ऑन सच डिविडेंड वुड बी एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स इन द हैंड्स ऑफ द नॉन रेजिडेंट अंडर सेक्शन 10 सबसेक्शन 34. अकॉर्डिंगली योहो विल नॉट डिडक्ट TDS on such dividend payment. Application by the payer to the assessing officer to determine the appropriate proportion of sum chargeable to tax. Section 195, subsection 2. Up many a times what can happen is that suppose there is a payer and there is a payee. Whatever amount is paid need not necessarily be 100% income. आप किसी भी business में देखते हैं तो revenue होता है, expenses होते हैं और net amount income होती है. अगर withholding tax आप revenue पे लगा देते हैं तो obviously tax ज़्यादा कट जाएगा. ये काफ़ी inefficient हो सकता है business perspective से. तो इस चीज़ को थोड़ा सा सॉर्ट आउट करने के लिए कि भाई अगर कुछ ऐसी सिचुएशंस आती हैं जहाँ पर प्रोवाइडेड है कि आप इस रेट पे TDS काटिए, वहाँ तो इशू ख़त्म हो गया. बट कई केसेस में ऐसा भी हो सकता है कि देर माइट बी अ कन्फ्यूजन एज टू व्हाट इज द अमाउंट विच शुड बी डिडक्टेड एज TDS. इन सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए लॉ में प्रोविजन है कि पेयर भी और पेई भी दोनों जा सकते हैं असेसिंग ऑफिसर के पास ये डिसाइड करने के लिए कि जो TDS कटना है वो कितना कटना चाहिए. राइट, 195(2) में पेयर के पास जो राइट होता है वो डिस्कस्ड है. वेयर द पेयर दैट इज द पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर मेकिंग द पेमेंट कंसिडर्स दैट द होल ऑफ पेमेंट वुड नॉट बी इनकम चार्जेबल टू टैक्स. अब लॉ के हिसाब से ये है कि आप जो भी अमाउंट चार्जेबल टू टैक्स है उस पर काट लीजिए. इसने पे किए $100, लेकिन इसको लगता है कि 100 का 100 इनकम नहीं हुआ, ऑब्वियसली क्योंकि खर्चे भी है. राइट, इन द हैंड्स ऑफ द नॉन रेजिडेंट रेसिपिएंट ही मे मेक एन एप्लीकेशन टू द AO टू डिटरमिन बाय जनरल और स्पेशल ऑर्डर द अप्रोप्रिएट प्रोपोर्शन ऑफ सच सम सो चार्जेबल. ये जाके AO के पास अप्लाई कर सकता है और ये बोल सकता है कैन यू हेल्प अस डिसाइड व्हाट प्रोपोर्शन ऑफ दिस अमाउंट, वेदर 30%, वेदर 40%, वेदर 50%. Given the facts and circumstances,
इज चार्जेबल टू टैक्स। सपोज एओ बोलता है कि ठीक है, इसमें से मुझे लगता है $40 चार्जेबल है, यानी 40% ऑफ दिस अमाउंट इज चार्जेबल टू टैक्स। अब क्या होगा, लेट्स लुक एट दैट। व्हेन द एओ डिटरमिन्स सच प्रपोर्शन, टैक्स शैल बी डिडक्टेड अंडर सेक्शन 195(1) ओनली ऑन दैट प्रपोर्शन ऑफ सम विच इज सो चार्जेबल। मतलब अगर एओ ने कहा कि इनकम $40 है तो इसके ऊपर टैक्स रेट लगेगा, अगर इंडिविजुअल है तो 30% में भी, कंपनी है तो 40%। आईको ऑब्टेन सर्टेन इंस्टॉलेशन सर्विसेज एंड ऑनशोर ऑफशोर सप्लाई ऑफ इक्विपमेंट फ्रॉम एफको एंड वॉज नॉट श्योर वेदर सच पेमेंट्स वर टैक्सेबल। वेदर आईको कैन मेक एन एप्लीकेशन बिफोर एओ टू डिटर्मिन द सम विच इज लायबल टू टीडीएस। Now, as per section 195, subsection 2, the payer can make an application before the AO to determine the portion of payment which is liable to TDS. So, if ICO is not sure on what portion of the consideration taxes has to be deducted, matlab khali services pe katega ya supply pe katega, agar services pe katega तो कितना कटेगा। इफ दे डोंट हैव एनी सर्टेनिटी और विजिबिलिटी अराउंड इट, दे कैन ऑलवेज गो टू द असेसिंग ऑफिसर एंड आस्क देम टू गिव देम अ सर्टिफिकेट। नाउ अभी हमने बात की थी कि एक जो पेयर है वो सर्टिफिकेट ऑब्टेन कर सकता है, किस चीज का, ये डिसाइड करने का कि जो इनकम वो पे कर रहा है, जो अमाउंट पे कर रहा है, उसमें से कितना चार्जेबल है टैक्स के लिए। इवन द नॉन रेजिडेंट पेई, जिसने पैसे रिसीव करने हैं, वो भी एओ को अप्रोच कर सकता है ये कहने के लिए कि कैन यू डिसाइड व्हाट इज द टैक्स आई हैव टू पे ऑन दिस इनकम। अगर एओ उसको वो सर्टिफिकेट दे देता है, देन द पेई कैन गिव दैट सर्टिफिकेट टू द पेयर, एंड इफ दैट सर्टिफिकेट इज वैलिड ऑन द डेट ऑफ द पेमेंट, टीडीएस हैज टू बी डिडक्टेड ऑन द बेसिस ऑफ दैट सर्टिफिकेट। Non-resident payee, which could be a non-corporate non-resident or a foreign company, may make an application to the assessing officer. अगर ये कोई foreign company है, ये एक application डाल सकती है assessing officer के पास for grant of certificate authorizing him to receive interest or other sum. या तो जो payment इनको जा रही है वो interest की हो सकती है, किसी और sum की हो सकती है, on which TDS has to be deducted under section 195 subsection 1 without deduction of tax thereunder. कि भाई आप मेरे को एक सर्टिफिकेट दे दो कि जो पेमेंट है इस पर टैक्स नहीं कटना है। वेर एनी सच सर्टिफिकेट इज ग्रांटेड, एवरी पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर पेइंग सच इंटरेस्ट और अदर सम टू द पर्सन टू हुम द सर्टिफिकेट इज ग्रांटेड। अगर ये सर्टिफिकेट मिल गया तब जो भी पर्सन पे करता है उस नॉन रेजिडेंट को, शैल मेक पेमेंट ऑफ सच इंटरेस्ट और अदर सम विदाउट डिडक्शन ऑफ टैक्स एट सोर्स अंडर सेक्शन 195(1) सो लॉन्ग एज द सर्टिफिकेट इज इन फोर्स। मतलब जनरली ये जो सर्टिफिकेट मिलता है इसमें लिखा होता है कि ये कब तक के लिए वैलिड है, वैलिडिटी अनलेस अदरवाइज स्टेटेड इज अप टू 31/3 whichever financial year is there. लेकिन कभी कभी क्या होता है कि अगर assessing officer को पता चलता है कि ये जो certificate है इसमें जो facts थे वो सही नहीं थे, they can cancel it also. And cancellation will be before the date of this. उस केस में जो cancellation से पहले payment हुई है वहाँ पर ये certificate valid होगा, लेकिन जो भी payment इसके बाद की है उनके लिए ये सर्टिफिकेट वैलिड नहीं होगा। वैलिडिटी पीरियड ऑफ सर्टिफिकेट ऑफ नॉन डिडक्शन ऑफ टैक्स एट सोर्स। सर्टिफिकेट ऑफ नॉन डिडक्शन ऑफ टीडीएस इश्यूड अंडर सेक्शन 195(3) ये कौन सा सर्टिफिकेट है जो पेई को इश्यू किया था, शैल रिमेन इन फोर्स टिल द एक्सपायरी ऑफ द पीरियड स्पेसिफाइड देयरिन। जब तक उसमें लिखा हुआ है
However, if it is cancelled by the AO before the expiry of such period, the certificate shall remain in force till such cancellation.